हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है एक नए शॉर्ट वीडियो में। और इस शॉर्ट वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता दूं यार, शीघ्र लेखन एवं मुद्रा लेखन को कंप्यूटर कौशल परीक्षा जो है आपके इंद्रावती भवन नवा रायपुर अटल नगर छत्तीसगढ़ के द्वारा लिया गया है। और इस शिक्षण संचालनालय के द्वारा लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा 30/9/2025 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें उसके रिजल्ट की बात की गई है। तो परीक्षार्थीगण जो है परीक्षाओं के परिणाम हेतु जो है आप इसके वेबसाइट ctsp.cg.nic.in में जाके आप जो है अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के जो है परीक्षा का परिणाम जो है देख सकते हैं, सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। और यदि आप इसमें पुनर्गणना पुनर्मूल्यांकन करना चाहते हैं तो उसका आवेदन का फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है। और 15 दिवस के भीतर जो है ये आपको आवेदन करना रहता है पुनर्गणना एवं पुनर्मूल्यांकन के लिए। तो आवेदन ज़रूर करें। अगर आपको कोई समस्या हो, कोई और कमेंट हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखें। थैंक यू वेरी मच वीडियो को पूरा देखने के लिए। और ऐसे ही एजुकेशनल कंटेंट पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जॉब के अपडेट्स हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं, तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।